तो गाइस यहाँ का जगह देखिए ऐसा है, चारों तरफ पहाड़ी पहाड़ है। तो गाइस हम लोग यहाँ पर लेके मिट्टी को अनलोड करता है। ये मेरा गाड़ी है गाइस, देखिए तो यहाँ से अनलोड होता है मिट्टी। अभी हम लोग का छुट्टी करने का टाइम हो गया गाइस, यह लास्ट ट्रिप हो गया। तो देखिए यहाँ पर हम लोग अनलोड करते हैं। तो इधर का नज़ारा भी देखिए, नीचे में नदी है, क्या मस्त लग रहा है यहाँ का नदी, देख सकते हो गाइस। ये है। तो गाइस जितने भी लोग आप लोग चैनल में नए जुड़े हैं, चैनल को लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना, और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर देना गाइस। तो आज के लिए ये ब्लॉग इतना ही गाइस, और नेक्स्ट टाइम में तब तक के लिए आप लोग मस्त रहिए, खुश रहिए, और नेक्स्ट ब्लॉग में मुलाकात करेंगे। तब तक के लिए आप लोग वीडियो देख के एंजॉय करते रहिए गाइस। थैंक्स।